हेलो गाइस। भाई आज मैं ना अपनी सभी बहनों को बताती हूँ कि आप इतनी इजी तरीके से है ना कपड़े धो लिया करो। ये देखो मशीन में मैंने कपड़े डाले, ये धुल गए हैं। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें उठा के ऐसे कैसे ड्रायर में डाल दो सारे को। ये ड्रायर में डाल दिए, इधर धुल रहा है, ड्रायर में सारे डाल दूँगी और फिर सूखने के बाद